हेलो फ्रेंड्स, आज मुझे एक नई चीज़ देखने के लिए मिली है। गॉड का क्रिएशन। ये जो तितली है, फूलों में जाकर एक एक करके रस पीने की कोशिश कर रही है, जिसमें उसको मिल पा रहा है। ये देखिए, ये आप देखिए, बहुत गूगल करने के बाद में मुझे पता चला कि ये किस चीज़ से रस पीती है। आप सुनिएगा। तितली फूलों का मीठा रस या अमृत पीती है, जिसे वह अपने सिर पर मौजूद खोखली सूंड प्रोबोसिस के जरिए चूसती है। तितलियां तरल पदार्थ ही खा सकती हैं और वे अमृत पीकर ऊर्जा प्राप्त करती हैं, जो उनके जीवित रहने और उड़ान भरने के लिए जरूरी ईंधन होता है।